Student, good morning. How are you? I think, are you fine? I am fine. Last time discuss lesson number 1, Abhyas 1, a grammar portion, revisions work. Last time discuss 3 sentences. Repeated 3 sentences. First sentence, Sah Chhatrah Vedam Patati. He Balakah Tvam Vedam Patasi. Aham Pratah Vedam Patami. In a sentence, which thing is most important? How many things are the most important? In the sentence, 3 things are the most important. First, a noun. Second, a noun means a karta, yani jinhe karta kehte hai, subject. First word is noun, subject. Second is object. Third is verb. And verb added to the suffix ready to one word saying the verbal forms. So, 3 things are the most important in the sentences. Only two words ready to sentence. Yes, 2 words ready to sentence. A most important is the subject and verb is the most important. In a sentence, first word, Sah Chhatrah Vedam Pathati. Sah Chhatrah, subject, and Pathati is verb form. Continues lesson 1, continue today. So first, ये सह सह वर्ड्स, ये 3 persons, 3 numbers and 3 numbers, 3 persons is the most important. 3 persons, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष, अन्य पुरुष, first person, second person and third person. And number, in Gujarati language, Hindi and English language, 2 numbers is the most important. In a Sanskrit language, 3 number is the important. Singular number, dual number and plural number. So, sah, ye words for the sah, sah means ye pronoun words. Ye pronoun words put in the third person. Anya Purush. Anya Purush, singular number, yani ek vachan. Singular number mein diya hua hai. So, in above sentence, root, pat root. And ti for the a tense suffix. A tense, 3 tense, the most important, present, past and futures. A suffix is the present tense suffix. So, pathati, pathati in above sentence root path is used, but from of root path, path are different. A use for path, use for path and use for path, path. But a verb form is different, this verb form is different. Why different? So a different is the first words, a subject is a change. Subject is change. In a 3 sentence, subject change. Tino vakya mein subject change hai.
सब्जेक्ट चेंज होने के कारण पीछे जो बट इज मेन रूट, बट इज सफिक्स फॉर थ्री, इज सफिक्स फॉर सी, इज सफिक्स फॉर मी. दिस इज द चेंज इन अबाउट्स एंड बट. बट फ्रॉम ऑफ द फ्रॉम ऑफ रूट बट आर डिफरेंट. एज फॉर एग्जाम्पल इन फर्स्ट सेंटेंस इज पठती. इन सेकंड सेंटेंस इट इज पठसी. एंड थर्ड सेंटेंस इट इज पठा मी. इट इज अ केयरफुली नेसेसरी टू क्लो द रीजन ऑफ द चेंज. द रीजन ऑफ चेंज इज द सफिक्स इज डिफरेंट. दिस इज द रीजन. दिस इज द रीजन. द सफिक्स इज चेंज. सो ए सफिक्स चेंज. सफिक्स इज चेंज. एंड विच रीजन सफिक्स इज चेंज. तो ए सब्जेक्ट इज चेंज. फॉर सब्जेक्ट इज चेंज एंड सब्जेक्ट इज चेंज. तो सब्जेक्ट यानी कर्ता. कर्ता अलग है. कर्ता जिनमें दिया हुआ है. एक इस सब्जेक्ट से चेंज तो हे बालक यानी इज कर्ता चेंज. अहम दिस इज द सब्जेक्ट इज फर्स्ट पर्सन. सब्जेक्ट इज फर्स्ट पर्सन. दिस इज द रीजन. एंड इट वी रीड दिस सेंटेंस अटेंटिवली इज सीम्स दैट विथ स पठती, विथ त्वम पठसी एंड विथ अहम पठा मी यूज्ड. इन वर्ड फ्रॉम यूज्ड हियर सह त्वम एंड अहम आर नॉमिनेटिव यानी प्रथमा. नॉमिनेटिव ए सब्जेक्ट कॉल टू द नॉमिनेटिव. तो हाउ मेनी केस. वन टू एट केस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट इन द संस्कृत लैंग्वेज. फर्स्ट केस कॉल टू द नॉमिनेटिव. सेकंड एक्यूसेटिव. एंड वन बाय वन द केसेस इज कॉल टू डिफरेंट. ए यूज्ड द सत्वम एंड अहम आर नॉमिनेटिव प्रथमा सिंगुलर ऑफ प्रोनाउंस तद युष्मद एंड अस्मद रिस्पेक्टिवली. सिमिलर चेंज इज सीन इन फॉर्म्स ऑफ ड्यूअल एंड प्लूरल ऑफ नॉमिनेटिव केस. दिस कैन बी अंडरस्टूड फ्रॉम द फॉलोइंग. ए फॉलोइंग टेबल्स यू लुक द पेज नंबर 84 इन योर टेक्स्ट बुक. अहम पठामी. अहम पठामी. आवाम. अहम पठामी. आवाम पठावह. आवाम पठावह. एंड वयम पठामः. अहम पठामी सिंगुलर ड्यूअल. आवाम पठावह. वयम पठामः. ये पर्सन फॉर द फर्स्ट पर्सन. ए कॉल टू द उत्तम पुरुष. दिस ईयर इन एडिशंस इन पर्सन प्रेजेंट टेंस वी आर गोइंग टू लर्न द पास्ट टेंस एंड फ्रॉम ऑफ फ्यूचर एंड फ्यूचर टेंस ऑफ बोथ टू पद्दाज परस्मै पद्दा एंड आत्मै पद्दाज वर्ब. सिमिलर चेंज इज सीन in the form of all the verbs while
considering a sentence, these things should be kept in mind. The lesson 1, पुनरावर्तन is over. यानी हमें यहाँ याद रखना है कि त्वम, युवाम, युयम, युष्मद जो शब्द है उसमें प्रथमा में आता है, उससे पठसी, पठावह, पठथह, पठथह, अहम, आवाम, वयम, यो क्रम से वन बाय वन लिया जाता है. यहाँ पर एक्सरसाइज का एक नमूना हम पेश करते हैं. पेज नंबर 85. फर्स्ट, ए समुचितेन क्रियापदेन रिक्तानाम स्थानानाम पूर्ति कार्यतः. फर्स्ट, देवगणाः मेघम, ब्लैंक इन ब्रैकेट वर्ड्स, यच्छति, यच्छतः, यच्छन्ति. यच्छ, दिस इज द वर्ब, ए वर्ब मैन रूट इज द ऑर्डर फॉर यच्छ. तो पुट विच द राइट आंसर इन वर्ब, राइट वर्ब इज दिस. तो देवगणाः, ये वर्ड्स फॉर द सब्जेक्ट नॉमिनेटिव देव, और गण देवगण, ये वर्ड्स फॉर द एंडिंग नाउन. अ एंडिंग नाउन यू नो द राम, जन, भूप, नृप ऑल्सो. तो रामः, रामो, रामाः, देव गणः, देवगणाः, तो ये प्लूरल वर्ड्स. फर्स्ट केस सिंगुलर, ड्यूअल एंड प्लूरल, प्लूरल वर्ड्स देवगणाः. मेघाम सेकंड वर्ड, ई मेघाम. तो विच आंसर इज राइट इन ब्रैकेट वर्ड्स ऑफ वर्ब फॉर्म. तो फर्स्ट यच्छति, यच्छतः, सेकंड वर्ड यच्छन्ति. तो राइट आंसर इज यच्छन्ति, यच्छन्ति इज द राइट आंसर. देवगणाः मेघम यच्छन्ति. ये डिफरेंट वर्ड्स एंड डिफरेंट सेंटेंस इज सेकंड. वयम खाली जग्याम अग्नि, वयम अग्निम. तो वयम अग्निम, ये ब्रैकेट वर्ड्स. फर्स्ट वर्ड इज द पूजयामि, पूजयामः, पूजयन्ति. दी वर्ड्स, फर्स्ट वर्ड नॉमिनेटिव एंड सब्जेक्ट इज द वयम. वयम ए वर्ड फॉर द प्रोनाउन वर्ड्स, अस्मद प्रोनाउन वर्ड्स, अहम, आवाम, वयम. वयम इज द फर्स्ट केस प्लूरल वर्ड्स. तो विच वर्ड्स इज द राइट आंसर, तो पूजयामि, पूजयामः, और थर्ड वर्ड इज द पूजयन्ति. तो ई प्रेजेंट टेंस सफिक्स इज द मी, वह, मह, वयम. सो कॉलिंग टू द पूजिया मह, वयम. ये वयम इज द सब्जेक्ट एंड नॉमिनेटिव वर्ड्स. तो पुटिंग द वर्ब फॉर्म इज द एडेड टू द फर्स्ट सेंटेंस, फर्स्ट वर्ड्स. तो वयम इज द नॉमिनेटिव, सो लास्ट वर्ड्स इज द वर्बल फॉर्म इज द पूजयामः इज द राइट आंसर. सेकंड क्वेश्चन नंबर सेकंड, सूचना अनुसार शब्द रूप चिनुत. फर्स्ट, हस अन्य पुरुष द्विवचनम शब्द इन ब्रैकेट वर्ड, हसति, हसामः, हसतः, अन्य पुरुष. तो कॉल टू द थर्ड पर्सन, यानी तीसरा पुरुष कौन है, पहला पुरुष यानी फर्स्ट पर्सन
who's the first person, who's second and third person. So speaker called to the first person. So has anya purush yani tisra purush, uttam madhyam anya purush dvivachanam shabdam, which words is the right answer. Look the page number 85 and write the answer exercise 1 and 2. Okay, revision lesson 1 punaravartan is the over. Okay.